वाह, देखो बच्चों कितनी सारी कार, ये हमारा बास कार कितनी प्यारी है। तो चलो इसका अंदर हम देख सकते हैं कितना प्यारा है। वाह, डाइविंग सीट। वाह, तो चलो हमारा नेक्स्ट कार हम रिव्यू करते हैं। तो चलो ये है हमारा नेक्स्ट कार। वेल, टैंकर कार। देख सकते हो कितना प्यारा कार है, रियलिस्टिक कार। तो चलो नेक्स्ट हम देखते हैं, ये हमारा मिक्सिंग कार। इसकी मदद से हम बड़ा बड़ा बिल्डिंग तैयार कर सकते हैं, बड़ा बड़ा दुबई में बड़ा बिल्डिंग तैयार कर सकते हैं। ओके, लाइक करो, लाइक करके सब्सक्राइब करो। तो जय हो। ये हमारा जेसीपी। तो जेसीपी तो हम सब चिंते जानता है। तो देख सकते हो हमारा जेसीपी। तो जल्दी से फटाफट से लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर